अब मैकेनिक पुरानी गाड़ियों के इंजन और माइलेज की 6 महीने तो क्या 6 मिनट की भी नहीं लेंगे गारंटी, क्योंकि अब सरकार 1 अप्रैल से पूरी तरह से बेचना चालू कर रही है पेट्रोल E20। और ये वो खूबसूरत लम्हा है इतिहास के पन्ने का जब सरकार ने सोचा है भाई गर्मियों में इंसान ही क्यों पिए, गाड़ियों के इंजन को भी गर्मी लगती है, इसीलिए तो सरकार ने E20 पेट्रोल बना दिया मिला के जूस गन्ने का। और सोचा था कि पेट्रोल में एथेनॉल मिलने के बाद पेट्रोल के भाव गिरेंगे, पर पेट्रोल तो है आज भी उतना ही तेज, अगर कुछ गिरा है तो वो है सिर्फ गाड़ियों का माइलेज। और ये नई गाड़ियों के लिए नई क्रांति का अमृत है, पर पुरानी गाड़ियों के लिए है बहुत ही मनहूस। और भैया देख लो कलयुग में हमें क्या क्या देखना पड़ेगा, अब तो गाड़ियां भी चल रही हैं पी के गन्ने का जूस।